सब्सक्राइब कीजिए हेल्थ रैंक चैनल को और बेल आइकन को दबाएं हेल्थ टॉपिक्स एंड मेडिकल रिलेटेड वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों हमने देखा है कि ज़्यादातर कुछ परेशानियों में हम आयुर्वेद को पसंद करते हैं, क्योंकि दोस्तों आयुर्वेद के अंदर जो दवाइयाँ होती है उसकी साइड इफ़ेक्ट्स बहुत कम होती है, और एलोपैथिक दवाइयाँ जो हम लेते हैं उसकी साइड इफ़ेक्ट्स बहुत ज़्यादा होने के कारण उसे हम कभी कभी उसको नेगलेक्ट करते हैं। या फिर दोस्तों हमने देखा है कि कुछ ऐसी परेशानियाँ या फिर ऐसी कुछ कंडीशन होती है, जैसे कि अगर आपको फीवर है तो उसी कंडीशन में आप आयुर्वेदिक लेते हैं तो कुछ फ़ायदा नहीं होता है। लेकिन कुछ ऐसी भी कंडीशन होती है जैसे कि आपको कफ हुआ है, यानी कि कुछ खांसी सर्दी हो, तो उसके अंदर ये आयुर्वेदिक फार्मूला आप लेते हैं तो काफ़ी फायदेमंद होता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश पटेल और आप देख रहे हैं हेल्थ रैंक चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ कफ राहत करके सिरप, जो कफ आयुर्वेदिक सिरप आती है डॉक्टर जुनेजा द्वारा बनाई जाती है, इसके बारे में पूरा डिटेल में बात करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों देख सकते हैं आप, ये है प्योर आयुर्वेदिक नो ड्राउसीनेस, यानी कि एक खास जो कोई भी कफ फार्मूला होती है, यानी कि एलोपैथिक जो फार्मूला, तो उसके अंदर क्या होता है कि एक प्रकार की अगर इसको लेते हैं तो एक प्रकार का सेडेशन होता है, यानी कि नींद आती है, इस प्रकार से उसकी इफेक्ट होती है कुछ दवाइयों की। तो इसके अंदर नो ड्राउसीनेस, यानी कि इसके अंदर ऐसा कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि आपके दिन में 3 बार ले सकते हैं तो कोई आपको इस प्रकार की सेडेशन जैसा कुछ नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं इसके कौन कौन से आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स मिलाकर बनाया गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यष्टि, मधु, तुलसी, कंठकारी, वनपस्सा, वासा, पिपली, कुलांजन, तलिशपत्रा, शुंठी, सठी, सत, पुदीना, शहद और चीनी। तो ये सब आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स है जो खास करके जो कफ के अंदर राहत देते हैं। जो कफ जो होता है जो छाती में बनता है तो उसको निकालने में, यानी कि उसको एक प्रकार का बाहर निकालने में फ़ायदा करता है, और जो एक खराश होती है जो गले में उसको भी ये ठीक करता है। इसके अंदर जो सब आयुर्वेदिक जो इंग्रेडिएंट्स इस प्रकार से यूज़ करना है। तो यहाँ देख सकते हैं अप टू 6, यानी कि 6 साल का बच्चा है तो उसको आप हाफ टी स्पून में, यानी कि आधी चम्मच, यानी कि 2.5 ml आप देख सकते हैं 3 टाइम पिला सकते हैं। 6 से 12 साल का बच्चा है अगर तो 5 ml आप 3 टाइम पिला सकते हैं। और एबो 12 ईयर, यानी कि 12 साल से बड़े जितने भी जो भी है उसको 2-2 चम्मच 3 टाइम ले सकते हैं, यानी कि 10 ml 3 टाइम इसको पी सकते हैं। दोस्तों इंडिकेशन में यहाँ पर लिखा गया है, ये जहाँ पे काश, खांस, प्रतिशाह, स्वरभंग, गलसोथर, यानी कि एक हिंदी वर्ड्स है, सब आपको समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन ये अगर इसका इंग्लिश में अगर देखते हैं यहाँ पर लिखा है टाइप ऑफ ड्राई कफ, ड्राई यानी कि सूखा जो कफ होता है, क्विक रिलीफ फ्रॉम द कोल्ड, यानी कि सर्दी जुकाम में भी फायदा करता है। साथ में सोर थ्रोट जो मैंने बताया, इस प्रकार से गले में खराश जो होती है, और उसके साथ में ब्लॉक नोज, यानी कि जो नाक बंद हो जाती है सर्दी के कारण, तो इसी के सबके अंदर ये फ़ायदा कर सकता है। ये आयुर्वेदिक मतलब प्रोप्राइटरी मेडिसिन तो काफ़ी फ़ायदेमंद है। सर्दी, खांसी, गले में खराश सबके अंदर ये काम करती है। हनी और तुलसी के साथ आता है। तो हनी और तुलसी को हम सब जानते हैं कि आयुर्वेद के अंदर जो ऐसी जो प्रॉब्लम होती है जो खांसी की, खासकर उसके अंदर काफ़ी फायदेमंद है। अब दोस्तों बात करें इसकी MRP, तो यहाँ पे 93 रुपये लिखी गई है। आपको ये बाजार में भी मिल सकता है, मेडिकल स्टोर पर अगर नहीं मिलता है तो ऑनलाइन भी आप इसे परचेस कर सकते हैं। और दिविसा कंपनी द्वारा बनाया जाता है, काफ़ी विश्वसनीय है, और दिविसा कंपनी की काफ़ी अच्छी प्रोडक्ट बाजार में चलती है। ठीक है दोस्तों, ये 100 ml पैक में आती है। इसको खोल के हम देख सकते हैं, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा एक कफ फार्मूला बनाया गया है। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको बात की है कफ राहत जो डॉक्टर जुनेजा द्वारा बनाया जाता है, जो संपूर्ण पारिवारिक के लिए, यानी कि सब एज की उम्र के जो भी हो, बड़े छोटे सबके लिए एक ही फार्मूला काम करती है। तो इस वीडियो में सब कुछ मैंने जानकारी दी है दोस्तों। आशा करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आती है तो लाइक जरूर कर दीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नया आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, ताकि आने वाली हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू वेरी मच। तो दोस्तों आपको अगर ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो के नीचे दिए गए थंब बटन पर क्लिक करके इसे लाइक कर दीजिए, और इस वीडियो को जरूर शेयर करें किसी भी एक व्हाट्सएप ग्रुप पर। इसे आप शेयर कर सकते हैं ताकि आपके रिलेटिव या आपके दोस्त इस वीडियो को देखकर कुछ जान सके, कुछ सीख सके, और हमारे चैनल के साथ बने रहे। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, ताकि ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे कभी मिस न हो सके। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिए।